गुड मॉर्निंग मेरी प्यारी फैमिली। ये आज बहुत साफ रहेगा। फैमिली साथ हो तो सब सुंदर होता है। मम्मी दादाजी आ रहे हैं, मैं उनके साथ कहानी सुनूंगी। हम उनका अच्छा ध्यान रखेंगे। हाँ बेटा, सब बहुत खुश होंगे। पापा मेरे साथ खेलो ना। हाँ बेटा, थोड़ा रुक जाओ, मम्मी कहानी सुनाओ। बाद में बेटा। दादा दादी। आओ बेटा मेरे प्यारे बच्चों। मेरा जंगल और सुंदर लग रहा है। बच्चे आज थोड़े चुप चुप लग रहे हैं। हाँ, सब फोन में खो गए लगते हैं। हमें कुछ करना होगा। पापा मेरी बात सुनोगे? बाद में बेटा। मुझे समझ नहीं आ रहा, होमवर्क बहुत मुश्किल है। कोई बात नहीं बेटा, खाने के टाइम बात नहीं हो रही। सब चुप चुप लग रहा है, मुझे मजा नहीं आ रहा। पापा मम्मी मुझे पसंद नहीं करते। वो फोन से बात करते हैं। बस अब बहुत हो गया। पापा मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ। हाँ बेटा, बाद में। हमेशा बाद में। मम्मी होमवर्क देख दोगी? अभी नहीं बेटा। ठीक है मम्मी। हम दोनों अकेले लगते हैं, घर पे भी कोई नहीं सुनता। ये सही नहीं है। बस अब फोन बैंड करो। बच्चे तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। फैमिली फोन से ज्यादा जरूरी है। मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। हम फोन में खो गए थे। अब आप हमारे साथ रहोगे? अब फोन बाद में, फैमिली पहले। हम रोज साथ खेलेंगे और बात करेंगे। मुझे अपना घर बहुत पसंद है। स्कूल जाने का टाइम हो गया। आज मैं बहुत मजे करूंगी। अच्छे से पढ़ना बेटा। मुझे सब समझ आ रहा है। टीचर ने मुझे शाबाशी दी। स्कूल बहुत फन है। मम्मी हम आ गए। आज स्कूल बहुत अच्छा था। अच्छा, पहले थोड़ा आराम करो। पापा ये सही लिखा है? हाँ बेटा, बहुत अच्छा। मम्मी मेरा होमवर्क हो गया। मेरा मन आज बहुत खुश है। घर फिर से प्यारा हो गया। हम सब साथ हैं। बच्चों, स्कूल कंपटीशन होने वाली है। वाओ, मैं हिस्सा लूंगी। मैं भी प्रैक्टिस करूंगी। धीरे बोलो बेटा, बहुत अच्छा हो रहा है। मुझे प्रैक्टिस अच्छी लग रही है। शाबाश सीता, फिर से ट्राई करो। कंपटीशन अब शुरू होने वाली है। मैं रेडी हूँ। मैं अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूँ। मुझे स्टेज पर मजा आ रहा है। बहुत बढ़िया, कंटिन्यू करो। विनर है राजू और सीता। हम जीत गए। हमने सीख लिया, फैमिली सबसे पहले है। फोन कम, प्यार ज्यादा। जब माँ बाप सीखते हैं, बच्चे जीत जाते हैं। अगर कहानी पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करो। और सब्सक्राइब करना मत भूलना।